ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਪੰਜਾਬ ਮੇਲ ਯੂਐਸਏ ਟੀਵੀ ਮੈਂ ਸੁਖਦੀਪ ਕੌਰ ਸੰਧੂ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਇਸ ਬੁਲੇਟਿਨ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਪਹਿਲਾ ਪੇਸ਼ ਨੇ ਚੋਣਵੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਿਆਸਤ 'ਚ ਆਇਆ ਨਵਾਂ ਮੋੜ ਪ੍ਰਤਾਪ ਬਾਜਵਾ ਨੂੰ ਮਨਾਉਣ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਪਹੁੰਚੇ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਵਿਧਾਇਕਾਂ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਮੁਲਾਕਾਤ 2022 ਲਈ ਤਿਆਰੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ PYDB ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਵੱਲੋਂ 7 ਟੀਕਾਕਰਨ ਕੈਂਪਾਂ ਦਾ ਉਦਘਾਟਨ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਧੀ ਸਬਰੀਨਾ ਸਿੰਘ ਦੀ ਅਮਰੀਕੀ ਫੌਜ ਵਿੱਚ ਬਤੌਰ ਕੈਮੀਕਲ ਅਫਸਰ ਨਿਯੁਕਤੀ ਕਾਂਗਰਸ 'ਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹਾਈਕਮਾਂਡ ਦੇ ਦਰ ਪਹੁੰਚੇ ਸੁਖਪਾਲ ਖਹਿਰਾ ਹਾਈਕੋਰਟ ਦਾ ਜੈਪਾਲ ਭੁੱਲਰ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਝਟਕਾ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਲਈ ਪਈ ਪਟੀਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਰੱਦ ਸਿੱਧੂ ਦੇ ਹੱਕ 'ਚ ਪੰਜਾਬ ਭਰ 'ਚ ਲੱਗੇ ਪੋਸਟਰ ਹੁਣ ਖਬਰਾਂ ਵਿਸਥਾਰ ਨਾਲ ਕਾਂਗਰਸ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਰਹੇ ਕਾਟੂ ਕਲੇਸ਼ ਦਰਮਿਆਨ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਤੇ ਰਾਜ ਸਭਾ ਮੈਂਬਰ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਬਾਜਵਾ ਦੇ ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਵਿੱਚ ਗਰਮਾਹਟ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਚਰਚਾ ਹੈ ਕਿ ਬੀਤੇ ਕੱਲ ਦੋਵੇਂ ਆਗੂਆਂ ਵਿਚਾਲੇ ਇੱਕ ਗੁਪਤ ਮੀਟਿੰਗ ਹੋਈ ਹੈ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦਾ ਹਾਲਾਤ ਤੇ ਭਵਿੱਖ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਚਰਚਾ ਹੋਈ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਆਗੂਆਂ ਦੇ ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਵਿੱਚ ਜੰਮੀ ਬਰਫ਼ ਨੂੰ ਪਿਘਲਾਉਣ ਲਈ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੀ ਪਤਨੀ ਤੇ ਪਟਿਆਲਾ ਤੋਂ ਲੋਕ ਸਭਾ ਮੈਂਬਰ ਪਰਨੀਤ ਕੌਰ ਦੇ ਖੰਡੂਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਲੋਕ ਸਭਾ ਮੈਂਬਰ ਜਸਵੀਰ ਸਿੰਘ ਟਿੰਪਾ ਨੇ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਭੂਮਿਕਾ ਅਦਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜਿਸ ਪਿੱਛੋਂ ਦੋਵੇਂ ਆਗੂ ਇਕੱਠੇ ਮੇਜ਼ ਤੇ ਬੈਠਣ ਲਈ ਤਿਆਰ ਹੋਏ ਜਾਣਕਾਰੀ ਅਨੁਸਾਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਾਂਗਰਸ ਹਾਈਕਮਾਨ ਨੇ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਪ੍ਰਤੀ ਨਰਮ ਰੁੱਖ ਅਖਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਉਸਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਟਕਸਾਲੀ ਕਾਂਗਰਸੀ ਕਾਫ਼ੀ ਖਿਜੇ ਹੋਏ ਨੇ ਸਿੱਧੂ ਪ੍ਰਤੀ ਹਾਈਕਮਾਨ ਦੇ ਨਰਮ ਰੁੱਖ ਨੂੰ ਵੇਖਦਿਆਂ ਹੀ ਕੈਪਟਨ ਤੇ ਬਾਜਵਾ ਇੱਕ ਮੇਜ਼ ਤੇ ਆਉਣ ਲਈ ਤਿਆਰ ਹੋਏ ਨੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਅਨੁਸਾਰ ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਪਾਰਟੀ ਹਾਈਕਮਾਨ ਨੂੰ ਸਪਸ਼ਟ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨਾਲ ਸਰਕਾਰ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਲਾਂਕਿ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਵਿਧਾਇਕਾਂ ਤੇ ਮੰਤਰੀਆਂ ਲਈ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਬੂਹੇ ਖੋਲ੍ਹ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਤਾਂ ਜੋ ਵਿਧਾਇਕਾਂ ਤੇ ਆਗੂਆਂ ਦੀ ਨਾਰਾਜ਼ਗੀ ਦੂਰ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਵੱਲੋਂ ਮਿਸ਼ਨ 2022 ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਲਈ ਸੱਦੀ ਅਹਿਮ ਮੀਟਿੰਗ 'ਚ ਸਮੁੱਚੀ ਵਜ਼ਾਰਤ ਦੀ ਸ਼ਮੂਲੀਅਤ ਨੇ ਪਾਰਟੀ ਅੰਦਰਲੇ ਬਾਕੀ ਸੁਰਾਂ ਦੇ ਮੱਥਾ ਪੈਣ ਵੱਲ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਇੱਥੇ ਆਪਣੀ ਸਰਕਾਰ ਰਿਹਾਇਸ਼ ਦੇ ਵਜ਼ੀਰਾਂ ਵਿੱਚ ਵਿਚਾਰ ਵਟਾਂਦਰੇ ਲਈ ਸੱਦਿਆ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੋ ਸ਼ਿਫਟਾਂ ਵਿੱਚ ਮੰਤਰੀਆਂ ਨਾਲ ਮੀਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਹੁਣ ਸਿਸਮਾ ਫਾਰਮ ਹਾਊਸ ਥਾਂ ਆਪਣੀ ਸੈਕਟਰ 2 ਵਿਚਲੀ ਸਰਕਾਰੀ ਰਿਹਾਇਸ਼ ਤੋਂ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੈ ਸੂਤਰਾਂ ਅਨੁਸਾਰ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨਾਲ ਹੋਈ ਪਹਿਲੀ ਮੀਟਿੰਗ ਵਿੱਚ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਬਾਦਲ ਬ੍ਰਹਮਹਿੰਦਰਾ ਸੁਖਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਰੰਧਾਵਾ ਬਲਬੀਰ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਸੁਖਬਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸੁਖ ਸਰਕਾਰੀਆ ਚੰਜੇ ਸਿੰਘ ਚੰਨੀ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਕਾਂਗੜ ਆਦਿ ਸ਼ਾਮਿਲ ਨੇ ਦੂਸਰੀ ਮੀਟਿੰਗ ਵਿੱਚ ਬਾਕੀ ਵਜ਼ੀਰ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਏ ਇਹਨਾਂ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਤੋਂ ਸੰਕੇਤ ਮਿਲੇ ਨੇ ਕਿ ਅਕਾਲੀ ਬਸਪਾ ਗੱਠਜੋੜ ਬਣਨ ਮਗਰੋਂ ਕਾਂਗਰਸ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਅਗਲੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਦੀਆਂ ਤਿਆਰੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਯੁਵਾ ਵਿਕਾਸ ਬੋਰਡ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਸ਼੍ਰੀ ਸੁਖਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਬਿੰਦਰਾ ਵੱਲੋਂ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਵਿੱਚ ਤੀਸਰੀ ਲਹਿਰ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਲਈ ਹਰ ਯੋਗ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਜੀਵਨ ਬਚਾਉਣ ਲਈ ਵੈਕਸੀਨ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਵਾਉਣ ਨੂੰ ਯਕੀਨੀ ਬਣਾਉਣ ਲਈ 7 ਕੋਵਿਡ ਟੀਕਾਕਰਨ ਕੈਂਪਾਂ ਦਾ ਉਦਘਾਟਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਸਰਕਾਰੀ ਮਿਡਲ ਸਕੂਲ ਖਾਕਟ ਸਰਕਾਰੀ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਸਕੂਲ ਰਾਈਆਂ ਗੋਬਿੰਦਗੜ੍ਹ ਮੰਡੀਆਂ ਕਲਾਂ ਕੁਹਾੜਾ ਅਤੇ ਸਾਹਨੇਵਾਲ ਦੇ ਕੈਂਪਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰਧਾਨਗੀ ਕਰਦਿਆਂ ਸ਼੍ਰੀ ਬਿੰਦਰਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੇ 18 ਸਾਲ ਤੋਂ ਵੱਧ ਉਮਰ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਲਈ ਟੀਕਾਕਰਨ ਦਾ ਲੋੜੀਂਦਾ ਭੰਡਾਰ ਯਕੀਨੀ ਬਣਾਇਆ ਹੈ ਤੇ ਹੁਣ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਵੱਧ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਅੱਗੇ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਜੋ ਇਸ ਮਹਾਮਾਰੀ ਦੀ ਪਸਾਰ ਲੜੀ ਨੂੰ ਤੋੜਨ ਦਾ ਪ੍ਰਭਾਵਸ਼ਾਲੀ ਢੰਗ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਯੋਧਿਆਂ ਨੂੰ ਟੀਕਾਕਰਨ ਲਈ ਦੂਸਰਿਆਂ ਨੂੰ ਲਾਮਬੰਦ ਕਰਨ ਲਈ ਵੀ ਕਿਹਾ ਹੈ ਤਾਂ ਜੋ ਬਹੁਗਿਣਤੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਵਚ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਵਾਇਆ ਜਾ ਸਕੇ ਜੋ ਕੋਰੋਨਾ ਦੀ ਸੰਚਾਰ ਲੜੀ ਦੀ ਤੋੜਨ ਵਿੱਚ ਸਹਾਈ ਹੋਵੇਗਾ ਉਹਨਾਂ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਸਾਥੀਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਟੀਕਾਕਰਨ ਕਰਵਾਉਣ ਲਈ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਕਰਨ ਲਈ ਕਿਹਾ ਹੈ ਤਾਂ ਜੋ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਂਢ ਗੁਆਂਢ ਨੂੰ ਕੋਵਿਡ-19 ਤੋਂ ਬਚਾਅ ਕਰਨ ਦਾ ਵਾਅਦਾ ਕਰ ਸਕਣ ਜੋ ਅੱਗੇ ਆ ਕੇ 10 ਲੱਖ ਟੀਕਾਕਰਨ ਵਾਲੇ ਮੀਲ ਪੱਥਰ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨ ਵਿੱਚ ਸਹਾਈ ਸਿੱਧ ਹੋਵੇਗਾ ਸ਼੍ਰੀ ਸੁਖਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਬਿੰਦਰਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਸੂਬੇ ਦੇ ਸਮੂਹ ਨੌਜਵਾਨ ਆਪਣਾ ਟੀਕਾਕਰਨ ਕਰਵਾਉਣ ਲਈ ਅੱਗੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ PYDB ਦੇ ਯੋਗ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕੋਵਿਡ-19 ਟੀਕੇ ਦੀ ਖੁਰਾਕ ਦਿਵਾਉਣ ਲਈ ਠੋਸ ਯਤਨ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਅਤੇ PYDB ਜਲਦ ਤੋਂ ਜਲਦ ਯੋਗ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਕਵਰੇਜ ਨੂੰ ਯਕੀਨੀ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਤਤਪਰ ਹੈ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਦੀ ਐਪਲ ਵੈਲੀ ਤੋਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਧੀ ਸਬਰੀਨਾ ਸਿੰਘ ਦੀ ਅਮਰੀਕੀ ਫੌਜ ਵਿੱਚ ਬਤੌਰ ਕੈਮੀਕਲ ਅਫਸਰ ਨਿਯੁਕਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਸਬਰੀਨਾ ਹੋਣਹਾਰ ਅਤੇ ਅਗਾਂਹ ਵਧੂ ਖਿਆਲਾਂ ਦੀ ਮਾਲਕ ਹੈ ਜਿਸ ਦੀ ਅਮਰੀਕੀ ਫੌਜ ਵਿੱਚ ਨਿਯੁਕਤੀ ਤੇ ਉਸਦੇ ਪਿਤਾ ਸਰਦਾਰ ਕੇਵਲ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ ਅਤੇ ਮਾਤਾ ਲਾਰਡਸ ਸਿੰਘ ਮਾਣ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜਿਸ ਦੀਆਂ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਦੋਸਤਾਂ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਅਤੇ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੁਆਰਾ ਵਧਾਈਆਂ ਮਿਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਸਰਦਾਰ ਕੇਵਲ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਪਿੰਡ ਦੇਸਲਪੁਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਜਲੰਧਰ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਜਿੱਥੇ ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਈਚਾਰੇ ਨੇ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਵਪਾਰਕ ਅਤੇ ਹੋਰ ਖੇਤਰਾਂ ਵਿੱਚ ਮੱਲਾਂ ਮਾਰੀਆਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਉੱਚ ਵਿੱਦਿਆ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਕੇ ਸਰਕਾਰੀ ਅਤੇ ਗੈਰ ਸਰਕਾਰੀ ਅਦਾਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਚੰਗੀਆਂ ਨੌਕਰੀਆਂ ਕਰ ਨਾਮ ਰੌਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਜਿਸ ਦੀ ਮਿਸਾਲ ਹੈ ਸਬਰੀਨਾ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਹੋਰ ਬੱਚੇ ਵੀ ਨੇ ਜੋ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬੀਅਤ ਦਾ ਮਾਣ ਵਧਾ ਰਹੇ ਨੇ
संबंध रखते हैं। विदेशों में आके जिथे पंजाबी भाईचारे ने वक्त व्यापारक होर खेतरों में मल्ला मारिया ने उत्थे बच्चों ने उच्च विद्या प्राप्त करके सरकारी गैर सरकारी अदारों में चंगिया नौकरियां कर नाम रोशन किया है, जिसकी मिसाल सबरीना सिंह साठे होर बच्चे भी ने जो विदेशों के अपने माँ बाप तो इलावा पंजाब के पंजाबीयत का माण वधा रहे हैं। पंजाब विधानसभा विच विरोधी धिर दे साबका नेता सुखपाल सिंह खहरा अते दो होर विधायकों ने पंजाब कांग्रेस प्रधान राहुल गांधी नाल मुलाकात की है अते अपनी पार्टी पंजाब एकता पार्टी नूं कांग्रेस विच रलाउण दा ऐलान भी किया है। खहरा अते दो होर विधायकों जगदेव सिंह अते पिरामल सिंह ने राहुल गांधी नाल उन्हां दी रिहायश ते मुलाकात की है। इस मौके कांग्रेस के पंजाब इंचार्ज हरीश रावत भी मौजूद सन। खहरा अते ए दोवें विधायक मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह की मौजूदगी विच 3 जून नूं कांग्रेस विच शामिल हुए सन। मुलाकात मगरों मीडिया नाल गलबात करदिआं सुखपाल खहरा ने कहा कि वह मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह अते पंजाब प्रदेश कांग्रेस कमेटी के प्रधान सुनील जाखड़ का तह दिलों धन्यवाद करते हैं जिन्होंने पार्टी लई काम करन दा उन्हां नूं मौका दिता है। कांग्रेस के सुप्रीम लीडर राहुल गांधी जी से मिलने आए थे, उनका आशीर्वाद लेने आए थे, उनका धन्यवाद करने आए थे, क्योंकि मैं और मेरे दो कोलीग्स यहां जगदेव सिंह जी कमालू जो एमएलए मौड़ है बठिंडा डिस्ट्रिक्ट से और परमल सिंह जी खालसा जो एमएलए हैं भदौड़ बरनाला डिस्ट्रिक्ट से पिछले समय में हमने रावत जी से, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर पंजाब कैप्टन अमरिंदर सिंह जी से, सुनील जाखड़ जी से, पीसीसी प्रेसिडेंट से बात करके और हमने ये फैसला निर्णय लिया था कि मैं कांग्रेस रिज्वाइन करूंगा और ये साथी हमारे कांग्रेस में आएंगे। तो आज इस जो पिछले दिनों में हमारा जो एक ज्वाइनिंग प्रोसेस इनिशिएट किया था, अभी उसमें हमारी जो एक पार्टी है पंजाब एकता पार्टी, जिसका पूरा पंजाब में इंफ्रास्ट्रक्चर है, सारे डिस्ट्रिक्ट्स में प्रेसिडेंट्स हैं उनके, हमारे यहां तक के जो ओवरसीज हमारे जो हैं दोस्त मित्र हैं सारे, चाहे वो नॉर्थ अमेरिका है, चाहे यूरोप है, चाहे ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड है, चाहे मिडल ईस्ट है, इन सब में हमारे पास बहुत अच्छे व्यक्ति हैं जो किसी वक्त एनआरआईज आम आदमी पार्टी को सपोर्ट करते हैं, लेकिन दे स्टैंड कम्प्लीटली डिसल्यूजन फ्रॉम दी वर्किंग ऑफ मिस्टर केजरीवाल। बहुत बड़े पैमाने पर पंजाब के एनआरआईज ने आम आदमी पार्टी को 2017 के इलेक्शन में पैसे दिए थे, लेकिन वो पैसे कहां गए, किसके पास गए, क्योंकि पंजाब के लोगों को नहीं पहुंचे। पंजाब ते हरियाणा हाईकोर्ट वालों गैंगस्टर जयपाल भुल्लर दे दुबारा पोस्टमार्टम दी पटीशन खारज करन तो बाद जयपाल दा परिवार हुण सुप्रीम कोर्ट जाएगा। इस गल दा खुलासा जयपाल दे पिता भुपिंदर सिंह ने कीता है। मीडिया नाल गलबात करदे उन्हां आख्या है कि जयपाल दा संस्कार हुण सुप्रीम कोर्ट दा फैसला आउण तो बाद ही कीता जाएगा। हाईकोर्ट ने सुनाए अपने फैसले विच भुपिंदर सिंह दी पटीशन नूं इह कह के खारिज कर दिता सी कि क्योंकि इह पुलिस मुकाबले कोलकाता विच होया है, इस करके इस पटीशन ते सुनवाई उन्हां दे अधिकार खेतर विच नहीं है। गैंगस्टर दी लाश नूं फिरोजपुर दे घर विच 4 दिनां तो रख्या होया है, परिवार अंतम संस्कार नहीं कर रहा है। दस दईए कि पंजाब पुलिस दी सूचना ते कोलकाता एसटीएफ ने गैंगस्टर जयपाल अते उसदे साथी जस्सी खरड़ दा एनकाउंटर कीता सी। जयपाल ते 10 लाख दा इनाम सी अते ओह पंजाब दे 45 मामलियां च लड़िंदा सी। अज जिहड़ा सी इस पटीशन नूं बड़ी लिमिटेड ग्राउंड्स ते चैलेंज कीता सी। इत भी साडा एक और इशू सी कि जिहड़ी सैकेंड पोस्टमार्टम होना चाहिए और उहदे नाल एक फर्दर प्रेयर असीं कल मूव कीती सी कि जब तक कि रिट पेंडिंग हैगी है उदों तक जिहड़ी डेड बॉडी नूं पीजीआई प्रिजर्व कर देना चाहिए, असीं उहदी कॉस्ट पे करन नूं तैयार हां। सो साडियां जिहड़ियां दोनों डिमांड्स ने इस कोर्ट ने रिजेक्ट कर दित्तियां ने। असीं कोर्ट नूं दस्सिया सी, जज साहब कहिंदे सी कि इह मेरा ज्यूरिसडिक्शन नहीं हैगा। ਅਸੀਂ ਜੱਜ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਕੋਨਸਪਰੇਸੀ ਹੈਚ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉੱਥੇ ਜੁਰਿਸਡਿਕਸ਼ਨ ਬਣ ਜਾਂਦੀ। ਇਹ ਸਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਕੋਨਸਪਰੇਸੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਹੈਚ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਹੁਣ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਮਤਲਬ ਕੈਲਕਟਾ ਪੁਲਿਸ ਵੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਵੀ ਅਸੀਂ ਅਸਿਸਟ ਕੀਤਾ, ਸਾਡਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਰੋਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਪੰਜਾਬ ਕਾਂਗਰਸ ਵਿੱਚ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਵਿਚਾਲੇ ਚੱਲ ਰਹੀ ਖਿੱਚੋਤਾਣ ਬਾਰੇ ਕਾਂਗਰਸ ਹਾਈ ਕਮਾਨ ਦਾ ਹਾਲੇ ਕੋਈ ਫੈਸਲਾ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਹੈ, ਪਰ ਇੱਥੇ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਦੇ ਸਮਰਥਨ ਵਿੱਚ ਅਜਿਹੇ ਪੋਸਟਰ ਲਗਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 2022 ਦਾ ਕੈਪਟਨ ਆਖਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਵਿੱਚ ਕੌਂਸਲਰ ਪਰਮਿੰਦਰ ਕੌਰ ਹੁੰਦਲ ਦੇ ਨਾਂ ਹੇਠ ਆਪਣੇ ਪੋਸਟਰ ਲਾਏ ਗਏ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਤੇ ਫਤਿਹ ਕਰਕੇ ਬਣਾਵਾਂਗੇ ਸਰਕਾਰ 2022 ਦਾ ਹੋਵੇਗਾ ਸਿੱਧੂ ਸਿਰਤਾਜ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਕੈਪਟਨ ਸਿੱਧੂ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਗਰ ਨਿਗਮ ਦੇ ਮੇਅਰ ਕਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ
सिंह रिंटू वालों कैप्टन अमरिंदर सिंह दे हक विच होर्डिंग लाए गए ने, जिन्हां विच लिखिया सी पंजाब दा एक ही कैप्टन, कैप्टन फार 2022 अते कैप्टन एक ही हुंदा है। दोहां आगुआं दे इह पोस्टर इत्थे कई थावां ते इकट्ठे वी लगे होए नजर आ रहे ने। की नाम है जी? मेरा नाम राजदीप सिंह जौल, जिला प्रधान राजीव गांधी कांग्रेस कमेटी। ये जड़े पोस्टर लगाए जा रहे ने सारा पंजाब सिद्धू नाल 2022, ये लाने का साडा मेन मंत्र यही आ कि जो असी पिंडां दे विच जाने आ, शहरां दे विच जाने आ ना, तो लोग सानू यही कहिंदे ने कि ऐरकी 2022 दे विच सिद्धू साहब पंजाब दे मुख्यमंत्री होने चाहिए हैं। मेरे कहने तो भाव यही आ कि मतलब लोग वध चढ़ के सिद्धू साहब की सपोर्ट कर रहे हैं। सिद्धू साहब वर्गा बेदाग ईमानदार सूझवान लीडर जिहड़े ने लोग चाहते ने उन्होंने। सर एक बने जिहड़े पोस्टर कैप्टन दे लग रहे ने पंजाब दा इक्को ही कैप्टन ते एक बने सिद्धू साहब दे पोस्टर, देखो जी जिहड़े कैप्टन साहब दे पोस्टर लगा रहे ने वो अपने वालों लगा रहे ने, साडा ते मतलब मेन जिहड़ा जिन्हें भी अं समर्थक हैं जां पंजाब दे लोकां दी आवाज़ नूं वेख के साडा कैप्टन तो सरदार नवजोत सिंह सिद्धू ही आ, होर जिहड़ा भी कोई कैप्टन होवे उहनां नूं मुबारक, उहदे बारे अं किंतु नहीं करना चाहुंदे। संयुक्त किसान मोर्चे ने वीरवार को ऐलान कर दिता है कि हुण पिंडां विच किसी भी सियासी पार्टी के आगू नूं नहीं वड़न दिता जाएगा, जेकर कोई सियासी आगू आउंदा है तां उसका जोरदार विरोध किया जाएगा। मोर्चे के इस ऐलान नाल पंजाब का सियासी माहौल एक बार फिर तो गरमाउण दीआं संभावनावां बन गई ने। किसान आगू राज्यवाल ने पत्रकारां नाल गलबात दौरान कहा है कि किसान अंदोलन सारे धर्मां दा सांझा है, हर रोज़ स्टेज लगन तो पहला पाठ गीता अते कुरान समेत सारे धर्मां दी पूजा करन तो बाद स्टेज सांझी की जाती है। उते ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उपर तंज कसदे उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री एक फोन की दूरी ते ने दी गल कर रहे ने, पर सानू अज तक यह समझ नहीं आया कि वह फोन की दूरी किसके कोल है। बिजली बिल उपर राजवाल ने कहा कि सरकार ने जो किसान दे बिजली दे बिल लिया रही है वह बिल्कुल गलत है, क्योंकि असल मायने च किसानों नू जे कोई स्कीम मिल रही है वह बिजली ते है। मोर्चा चढ़दी कला च है, हर रोज जदों साडा उत्थे इक रूटीन है, जो स्टेज शुरू होंगी उस तो पहला गुरबाणी का पाठ हों, मुसलमान वीर जड़े ने वो अपनी कुरान के बच्चों आयत पढ़ते हैं, पाठ करते हैं, इस तरह गीता का पाठ हों, सारे धर्मों का जोड़ा वो बराबर सत्कार किया जाता, उस तो बाद स्टेज शुरू होंगी है। इस तरह उत्तर मलेरकोटले तो मुसलमान वीर ने भी लंगर लाया हुआ, हरियाणे के हिंदू वीर ने भी लंगर लाया हुआ, पंजाब के सिखा ने भी लंगर लाया हुआ, सारे रल के सेवा करते हैं। मोर्चा पूरी चढ़ती कला च है और किसी चीज़ की कोई कमी नहीं। हाँ मोर्चे दे विच एक नवी विलक्षण चीज़ है जिथे सारे धर्मों का बराबर का सत्कार किया जाता, कोई धार्मिक मतभेद भेद नहीं, जात पात का कोई सवाल नहीं, ये सारे समाज के वर्ग उत्थे अपने आप को अपना माण महसूस करते हैं। कोरोना के नाते लोगों को लुटन विच शहर के डाक्टरों ने कोई कसर नहीं छड़ी, जिन्हां हस्पतालों खिलाफ शिकायत आई है उन्हां विचों कुछ खिलाफ केस भी दर्ज हुए ने। डिप्टी कमिश्नर जलंधर कंश्याम थोरी ने हुण गुप्ता डायग्नोस्टिक सेंटर खिलाफ केस दर्ज करने के ऑर्डर दिए ने। ए लैब दुआबा चौंक विच बने कमल हस्पताल का ही विंग है। शिकायतकर्ता का इल्जाम से कि सरकार ने कोरोना टेस्ट की फीस 450 रुपए तय की सी, पर इस सेंटर ने 1500 रुपए वसूल किए ने। मुढ़ली जांच विच ए इल्जाम सही पाए गए। इस तो बाद डिप्टी कमिश्नर ने पुलिस ने FIR दर्ज करने के हुक्म दिए ने। पटियाले दे एक इमीग्रेशन ते हुंदी लुट दा आप विधायक जयकृष्ण रोड़ी ने वड्डा खुलासा किया है। गढ़शंकर तो विधायक रोड़ी ने पटियाले ट्रैवल एजेंट के दफ्तर पहुंच के दस्या है कि मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह दे शहर विच इमीग्रेशन सेंटर झूठे सुपने दिखा के नौजवानों की लुट कर रहे हैं। इस मौके विधायक रोड़ी वालों एजेंट तो पीड़ित एक महिला नूं भी सबूतों समेत मीडिया सामने पेश किया। आम आदमी पार्टी पंजाब ने कांग्रेस की कैप्टन अमरिंदर सिंह सरकार अते दोष लगाया है कि पंजाब अते राजधानी चंडीगढ़ विच सरगर्म ट्रैवल एजेंट माफिया नूं सियासी ते पुलिस प्रशासन सरप्रस्त हासिल है। इस करके थां थां खुंबा वांग उगे ट्रैवल एजेंट सरकार दी नक थले उन्हां लालच ते भोले भाले नौजवानां नाल शरेआम ठगियां मार रहे ने, जो रोजी रोटी लई खाड़ी ते मध्य पूर्व दे इराक वर्गे अशांत देशां विच जाण लई काले ने। मेरे हलका गढ़शंकर तों पिंड गड़ी मट्टो ते रुड़की खास उत्थों दे दो बच्चियां दे नाल इन्हां एजेंटां ने जिहड़ा आ उह धोखाधड़ी कीती, तो वह कहें कि जो असी पुलिस के कोल पहुँच करते हैं तो वह क्योंकि बहुत बड़ा स्कैंडल इन्हों का,
वो जी कोई कार्रवाई नहीं बनती। तो मैं अच्छ पटियाले आना से भी कुदरती आए हुए से बच्चे, मैं क्या चलो बेटा आप जाके गल करते हैं भी उन्होंने कहें कि तुम जी इन्हें पेमेंट दे दौ। पर जो असं आए तो उन्होंने सानू देख के जोड़ा आ शटर बंद करके भजन की कोशिश की। असी एस एस पी साहब न फोन किया, उन्होंने एस एच ओ साहब भेजा कि इन्हों का जो अंदरों कुंडी लगी हुई है वो खुलवाओ। तो अंदरों कुंडी खुलवाई तो एस एच ओ साहब ने मुड़ के मैनू ही जाने के जोड़ा आ वो इन्हों के नाल सैट करने की गल की भी इन्हों कोई गल नहीं जी थोड़े को लिखती शिकायत नहीं तुम। मैं एस एस पी साहब किया अर्बन स्टेट के हो गए, उन्होंने कई शब्द जोड़े आच नीच वाले भी बोले कि जिदे सू डराया धमकाया जाए। उस तो बाद उन्होंने कुछ इतने जोड़े बंदे से उन्होंने गल की तो उन्होंने भजाने की भी कोशिश की, उन्होंने तो बाद उन्होंने बंद ने उल्टा सानू ही धमकाने की कोशिश की। गलवान घाटी विच चीनी सैनिक नाल झड़प विच शहीद होए नायब सूबेदार सतनाम सिंह सेना मंडल दी पहली बरसी मौके जद्दी पिंड भोजराज विखे श्री अकंडपट साहिब दे भोग पाए गए ने। इस दौरान कैबिनेट मंत्री सुखजिंदर रंधावा दे पुत्तर उदयवीर रंधावा ने पिंड दी सड़क ते शहीद दे नाम दे गेट ते अते खेड स्टेडियम दा उद्घाटन कीता है। समागम मौके शहीद सतनाम सिंह दे भरा सुखचैन सिंह ने कहा है कि मैनू मेरे भरा दी शहादत ते फकर है। उन्होंने कहा है कि एक सिख होने का मकसद जिहड़ा देश लई जूझदा है अते अपनी शहादत दे दिंदा है। सानू सकून है कि पंजाब सरकार ने उन्हां दीयां सारीयां मंगां पूरियां कर दित्तियां ने। देश दे नौजवानां नूं भी चाहीदा है कि वह अपने परिवार अते देश दा नाम रोशन करन। सब तो पहले मैं समर योद्धा नूं अपनी श्रद्धांजलि भेंट कर रहा हूं, कहूंगा कि आओ झुककर सलाम करें उन्हें जिनके हिस्से में ये मुकाम आता है। कितने खुश नसीब हैं वो लोग जिनका लहू वतन के काम आता है। आज सारा देश गलवान घाटी के उन्होंने बीर योधियां नूं, उन्होंने रणवंकरियां नूं, उन्होंने जांबाजां नूं एक सुर विच याद कर रहा है। उत्थे ही उस हमले विच उस गलवान घाटी च शहीदां दी जन्मभूमि पंजाब ने अपने चार जांबाज सैनिक जिहड़े सन कुर्बान किए सन, नायक सूबेदार सतनाम सिंह, नायक सूबेदार मनदीप सिंह, सिपाही गुरतेज सिंह अते सिपाही गुरविंदर सिंह, जिन्होंने अपना बलिदान दे के पंजाब का जिला गुरदासपुर का सिर उच्चा किया। अज दुख तो है परिवार को, जख्म अले हैं, पहली बरसी से अज पूरा परिवार की अखा नम हैं, क्योंकि जिस परिवार ने अपने घर का चिराग साढ़े घर रोशनी देने लिए कुर्बान कर दिता उन्होंने शहादत का मोल जोड़ा है किसी भी तरीके चुकाया नहीं जा सकता। लेकिन उन्होंने शहीदों उचित मान सम्मान दे के उन्होंने शहीदों की यादगार बना के आप शहादत की गरिमा जो बहाल रख सकते हैं। बटाला पुलिस ने एक महिला समेत चार आरोपियों को गिरफ्तार किया है। आरोपियों को पुलिस ने चार एक्टिवा, छे गैस सिलेंडर, तीन बैटरियां, एक वॉशिंग मशीन ते पांच मोबाइल चोरी फोन बरामद किए ने। बटाला सिटी डीएसपी परमिंदर कौर ने दसिया है कि स्थानक सुखा सिंह महताब सिंह चौंक विच एक नाके दौरान लवप्रीत सिंह, गोबिंद, रोहित अते साहिल लुथरा नूं काबू करके पुछगिछ दौरान पता लगा है कि उन्होंने एक गिरोह बनाया होया है जो चोरी अते चेन स्टेनिंग दीयां वारदातां नूं अंजाम दिंदा है। चोरी किया समान सुविंदर कौर नामक महिला नूं वेच दिंदा है। पुलिस ने इस चोर गिरोह के मैंबरां नूं गिरफ्तार करके इन्हां कोलों चोरी किए चार एक्टिवा, मोपट, छे गैस सिलेंडर, तीन बैटरियां, एक वॉशिंग मशीन ते पांच मोबाइल फोन बरामद किए ने। हाँ जी, अज की प्रेस कॉन्फ्रेंस असी इस करके रखी है कि अज बटाला पुलिस ने असी इतने चार चोरों का गैंग फड़िया हैगा है, जिहड़े कि स्नैचिंग भी करते सीगे ते घरां दे विच जाके चोरियां भी करते सी। ये चार जने ने इन्हां दे विच हैगा नाम, एक हैगा लवप्रीत सिंह, ये गोबिंद नगर कानूवान रोड का, एक हैगा रोहित उर्फ साबी, ये भट्ठा इंद्रजीत का कानूवान रोड नाल, साहिल लूथरा अमृतसर का मजीठा रोड का रहने वाला, एक इन्हां दे नाल लेडी हैगी है सुविंदर कौर जिहड़ी कि बैंक कलोनी की रहने वाली है। ये चारे जने रल के लुट्टां खूहां करते सीगे, चोरियां करते सीगे, जिन्हां कोलों असीं इन्हां नूं अरैसट करके इन्हां कोलों रिकवरीज कीतियां ने। चार एक्टिवा रिकवर किए ने इन्हां कोलों, छे गैस सिलेंडर, एक वॉशिंग मशीन, तीन इनवर्टर दियां बैटरीज, ते पांच मोबाइल फोन जिहड़े कि इन्हां ने वख-वख थावां तों स्नैच कीते सीगे। पिछले दिनी कादियां दे नज़दीक नाथपुर दी रहन वाली माता जसवीर कौर वल्लों फेसबुक ते अपने बच्चियां खिलाफ पाई गई वीडियो दा पुलिस प्रशासन ने राजीनामा करवा दिता है। इस बारे होर जानकारी दिंदियां SHO कादियां बलकार सिंह ने दस्या कि साडे कोल माता जसवीर कौर दा मामला आया सी जो कि असी पहल दे आधार ते हल कर दिता है अते दोनां धिरां दा राजीनामा करवा दिता है ते माता दे बच्चे हुण हर महीने खर्चा देणगे अते उसदा घर वी उसदे कोल ही रहेगा। उसदे पुत्तर उसनूं किसे तरां वी तंग परेशान नहीं करनगे। वर्णनयोग है
कि माता ने फेसबुक लाइव वो अपना दर्द लोगों सामने रखा सी, जिस विच मीडिया ने भी जोर शोर नाल चुकिया है। महिला आयोग पंजाब दी चेयरपर्सन मनीषा गुलाटी ने भी सोशल मीडिया चैनलों राही मामले बारे जान के दखल दिंदिया 21 जून नूं माता दे पुत्रां नूं आयोग सामने पेश करवाउण वास्ते संबंधित SSP नूं निर्देश दिते सन, पर इस तों पहलां ही पुलिस ने मामला सुलझा के माता नूं संतुष्ट कर दिता है। हाँ जी, की मसला जी, तो हुण की हाल होया? मसला जी, मैनूं बच्चे दिंदे नहीं खर्चा, मैं खर्चा मंगदी हाँ, मेरा समान वो बाहर कढ़दे सी, धमकियां मैनूं दिंदे सी, कहिंदे जे तूं अंदर सौंदी आ तां असीं कंधां वी पाड़ सकदे आ, जिंदे वी भन्न सकदे आ। फिर मैं अखीर दी बाकी जिहड़ा ये चुकन चुकिया, हुण मेरा ना पुलिस वाले ने फैसला कराता कि महीने दे महीने तुहाडे बच्चे तुहानूं पैसे देणगे। मेहरबानी, होर कारोवाई जी कारवाई है मेरे ते जां मेरे दोहतिया ते कोई नहीं होनी चाहिए। श्रोमणी कमेटी की प्रधान बीबी जगीर कौर ने दोष लाया कि भारत ते पाकिस्तान दीयां सरकारां सिख भावनावां नूं अणडिठा कर रही ने। उन्हां ए प्रतिक्रम महाराजा रणजीत सिंह की बरसी मौके सिख श्रद्धालुआं दे जथे नूं पाकिस्तान जाण की आग्या ना दित्ते जाण ते दित्ता है। उन्होंने कहा है कि जथे नूं रोकण नाल सिख भावनावां नूं ठेस पुजी है। ਇੱਥੇ ਵਜ਼ੀਫਾ ਫੰਡ ਸਮਾਗਮ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਣ ਪੁੱਜੇ ਬੀਬੀ ਜਗੀਰ ਕੌਰ ਨੇ ਮੀਡੀਆ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦਿਆਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦੀ ਬਰਸੀ ਮੌਕੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਸਿੱਖ ਜਥੇ ਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਾ ਦੇਣ ਤੇ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤ ਦੇ ਹਿਰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਠੇਸ ਪੁੱਜੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਜਿਹਾ ਕਰਨਾ ਸੀ ਤਾਂ ਵੀਜ਼ਾ ਪ੍ਰਕਿਰਿਆ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਕੇ ਦੇ 100 ਸਾਲਾ ਮੌਕੇ ਜਥੇ ਤੇ ਪਾਬੰਦੀ ਲਗਾਈ ਸੀ ਅਤੇ ਹੁਣ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਲਗਾਤਾਰ 2 ਜਥਿਆਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਵਾਨਗੀ ਨਾ ਦੇ ਕੇ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਨਿਰਾਸ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਉੱਤਰਾਖੰਡ ਦੇ ਪਿੰਡ ਪ੍ਰੀਤਨਗਰ ਦੇ 2 ਸਿੱਖ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰਨ ਦੀ ਨਿਖੇਧੀ ਕਰਦਿਆਂ ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਖਿਲਾਫ਼ ਕਾਰਵਾਈ ਦੀ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਦੇਸ਼ ਅੰਦਰ ਸਿੱਖਾਂ ਨਾਲ ਅਜਿਹਾ ਵਰਤਾਰਾ ਘੱਟ ਗਿਣਤੀਆਂ ਨੂੰ ਦਬਾਉਣ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਮੀਡੀਆ ਰਾਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜੋ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਨਾਨਕਸਰ ਸਾਹਿਬ ਇਮਾਰਤ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਮੀਡੀਆ ਰਾਹੀਂ ਅਸੀਂ ਉਹ ਇਮਾਰਤ ਜੋ ਦੇਖੀ ਹੈ ਅਤੇ ਮਨ ਬੜਾ ਦੁਖਿਆ ਕਿ ਉਸ ਇਮਾਰਤ ਦੀ ਨਾ ਕੇਵਲ ਹਾਲਤ ਖਸਤਾ ਹੀ ਹੈ, ਸਗੋਂ ਉਹ ਡਿੱਗਣ ਲੱਗ ਪਈ ਹੈ, ਟੱਟਣ ਲੱਗ ਪਈ ਹੈ। ਮੈਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗੀ ਕਿ ਇਸ ਗੁਰਦੁਆਰੇ, ਇਹ ਸਾਡੀ ਜਿੰਦ ਜਾਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਆਸਥਾ ਜੁੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਉਸ ਗੁਰੂ ਘਰ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀਆਂ ਸੇਧਾਂ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਇਤਿਹਾਸ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਵਾਕਫ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਗੁਰੂ ਘਰਾਂ ਦੇ ਸਥਾਨ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਮੈਂ ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਕਿ ਤੁਰੰਤ ਇਸ ਦੀ ਦੇਖਭਾਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ, ਉਹਦੀ ਰਿਪੇਅਰ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ, ਉਹਦੀ ਮੁਰੰਮਤ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਚੰਗੇ ਢੰਗ ਨਾਲ ਬਣਾ ਕੇ, ਖੂਬਸੂਰਤ ਢੰਗ ਨਾਲ ਬਣਾ ਕੇ ਸੰਗਤ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਇਹ ਸਨ ਅੱਜ ਦੀਆਂ ਖਾਸ ਖਬਰਾਂ। ਦੇਸ਼ ਵਿਦੇਸ਼ ਦੀਆਂ ਹੋਰ ਖਬਰਾਂ ਦੇਖਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ YouTube ਚੈਨਲ ਪੰਜਾਬ ਮੇਲ USA TV ਨੂੰ ਕਰੋ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ। ਧੰਨਵਾਦ।